ओए ये पटरियों पे कपड़ा क्यों मार रहा है? मेरे को लग रहा है ये पटरियों की सफाई कर रहा है। चलो आज इसको शाबाशी देता हूँ। ओए भाई ये क्या कर रहा है तू? अरे सर मैं ना एक बहुत बड़े मिशन पे काम कर रहा हूँ, आ जाओ आपको भी बताता हूँ। हाँ भाई क्या मिशन है तेरा? मेरा मिशन ये है कि मैं पूरी पटरियों पे तेल लगा दूंगा जिससे ट्रेन बहुत तेज चला करेगी। ओए तू पटरियों पे तेल लगा रहा था? साले तेरे को पता भी है इससे कितने बड़े बड़े एक्सीडेंट हो सकते हैं। हाँ भाई अकेले अकेले क्या महफिले जमा रहे हो। सर ये पटरियों पे तेल लगाता हुआ पकड़ा गया। इससे ट्रेनों की ब्रेक नहीं लगेगी। सोच के देखो इससे कितना बड़ा हादसा हो सकता है। ओए ये क्या उल्टी सीधी हरकतें कर रहा तू? ट्रेन आने वाली है इस पटरी पे, जल्दी साफ कर इसको। सर इसको तो मैं अब तभी साफ करूंगा जब ये लोग नीचे सब्सक्राइब वाला बटन दबाएंगे। तो गाइस जल्दी से नीचे सब्सक्राइब वाला बटन दबाओ और इतना बड़ा हादसा होने से बचाओ।